यू का उच्चारण यू उ और अ कब होगा। आप देख रहे होंगे कि सबसे ज्यादा साउंड वाउल्स ही बना रहे हैं, तो आपको वाउल्स पे ज्यादा फोकस करना है। यू की साउंड यू कब होती है, जैसे यूनियन, UNION, यूनियन, यू प्लस वन कॉन्सोनेंट, वाउल प्लस कॉन्सोनेंट प्लस वाउल, यूनियन, UNION, यूनियन। यूनिवर्सिटी, UNIVERCITY, यूनिवर्सिटी। जैसे सैल्यूट, SALUTE, सैल्यूट, SALUTE, सैल्यूट। जैसे यू का उच्चारण ऊ कब होगा, जैसे पुल, PULL, पुल, PULL, पुल। जैसे पुश, PUSH, पुश, PUSH, पुश। अब यू का साउंड अ कब होगा, यू प्लस टू कॉन्सोनेंट, अम्ब्रेला, UMBRELLA, अम्ब्रेला। वाउल प्लस कॉन्सोनेंट प्लस कॉन्सोनेंट, अम्ब्रेला। इसको यूमरेला नहीं पढ़ेंगे, ये है अम्ब्रेला, UMBRELLA, अम्ब्रेला। जैसे अल्टीमेट, ULTIMATE, अल्टीमेट। इसको यूल्टीमेट नहीं पढ़ेंगे, अल्टीमेट। अटर, UTTER, अटर, UTTER, अटर। इसको यूटर नहीं पढ़ेंगे, अटर। वी का उच्चारण व कब होगा, वी की साउंड व कब होगी, जैसे वेनिस, VANISH, वेनिस, VANISH, वेनिस। जैसे वैली, VALLEY, वैली, VALLEY, वैली। जैसे वैन, VAN, वैन, VAN, वैन। अब डब्ल्यू का उच्चारण व कब होगा, डब्ल्यू की साउंड व कब होगी, जैसे विंडो, WINDOW, विंडो। वर, WERE, वर। वॉर, WAR, वॉर। एक्स का उच्चारण एक्स और ज कब होगा, एक्स की साउंड एक्स कब होगी, जैसे एक्सरे, XREY, एक्सरे, XREY, एक्सरे। जैसे एक्सबॉक्स, XBOX, एक्सबॉक्स। जैसे टैक्स, TAX, टैक्स। एक्स की साउंड ज कब होगी, जैसे जेरोक्स, XEROX, जेरोक्स, XEROX, जेरोक्स। जेरोक्स एक मशीन है। जाइलोफोन, XYLOPHONE, जाइलोफोन। वाई का उच्चारण य, ई और ई कब होगा, वाई एक सेमी बाउल है और एक कॉन्सोनेंट भी है। कई बार वाई का यूज कॉन्सोनेंट के लिए होता है और कई बार वाउल्स के लिए होता है। वाई की साउंड य कब होगी, जैसे येलो, YELLOW, येलो। जैसे यार्न, YARN, यार्न। जैसे यस, YES, यस। वाई की साउंड ई कब होगी, जैसे मिस्टिक, MYSTIC, मिस्टिक। जैसे बाइसिकल, VICYCLE, बाइसिकल। अब वाई की साउंड ई कब होगी, जैसे बेबी, BABY, बेबी। जैसे एवरी, EVERY, एवरी। अब जेड का उच्चारण ज कब होगा, ज के नीचे जो बिंदी है इसको नुक्ता कहते हैं और ए एक उर्दू का शब्द है। जैसे जेड का उच्चारण ज कब होगा, जैसे जू, ZOO, जू। जैसे जेस्ट, ZEST, जेस्ट, ZEST, जेस्ट।
जैसे जेब्रा, ZEBRA, जेब्रा। ओके, थैंक यू। एक कंसेप्ट अब कंप्लीट हो गया है। आपने देखा है कि ए से लेके जेड तक जितने भी लेटर्स हैं उनका उच्चारण अब आप अच्छे से कर पा रहे हैं, अच्छे से समझ पा रहे हैं, और उनका प्रोनाउंसिएशन कैसे करना है ये भी अब आप अच्छे से कर पा रहे हैं। आप जो भी वर्ड बनाएंगे तो आप देख रहे होंगे कि उनमें कितने कॉन्सोनेंट आएंगे और कितने बाउल्स आएंगे, कहाँ आएंगे और कैसे आएंगे। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको सब पता चल गया है। तो प्लीज लाइक शेयर जरूर करें, कमेंट में बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। थैंक यू।